तो आज आप देखना चाहते हैं वंदे भारत में नाश्ता क्या मिला है। ये देखो रोटी है रियल का जो अधिक जूस पी रही है। नहीं आप देख सकते हैं हिमालयन सॉल्टेड पॉपकॉर्न चाहिए और ये है मसाला फ्लेवर पीनट सॉस और इसमें शायद है कचौड़ी और मिक्सर मेल्टेड लाइट मिक्सर।